नमस्कार, अर्चना कायस्थ किचन में आपका स्वागत है। विंटर का सीज़न है तो आज जैगरी जिंजर कैंडी बनाते हैं। ये एक होम रेमेडी है जो कफ को ख़त्म करने में काम आएगी। इसे बनाने के लिए 2 इंच जिंजर के टुकड़े को छोटा छोटा काट लें। नई जिंजर का यूज़ करें क्योंकि पुराने जिंजर में रेशे ज़्यादा होते हैं। इसे अब एक मिक्सर में डाल करके ग्राइंड कर लें। बिना पानी डाले इसको ग्राइंड करना है। देखिए ये ग्राइंड हो गया है और ये करीब 1.5 स्पून के बराबर हो जाता है। अब एक पैन में 1 टीस्पून देसी घी को गर्म करें और अगर आप गाय के दूध का घी यूज़ करेंगे तो वो ज़्यादा फायदेमंद होगा। अब इसमें 1 कप जैगरी को छोटा छोटा सा तोड़कर ऐड करें। जैगरी को हमें मीडियम हाई फ्लेम पर मेल्ट करेंगे, लेकिन जैसे ही ये मेल्ट हो जाएगी हम फ्लेम को लो कर देंगे। छोटे बच्चे मेडिसिन पीने में थोड़ा परेशान करते हैं, लेकिन इस कैंडी को वो ईजिली खा लेते हैं। देखिए जैगरी थोड़ा थोड़ा सा मेल्ट होने लगा है। जैगरी को हमें कंटिन्यूअस स्टिर करना है, नहीं तो ये नीचे बॉटम में लग जाता है। इस कैंडी को बच्चे बड़े सभी बहुत मन से खाएंगे। जैगरी काफ़ी मेल्ट हो चुका है तो अब फ्लेम को लो करके कुक करें। अब इसमें जो ग्राइंड करके जिंजर रखा था उसको ऐड करिए और मिक्स कर दें। नई जिंजर का यूज़ करें। बहुत दिन पहले से घर में लाकर रखी जिंजर में रेशे ज़्यादा हो जाते हैं और वो टेस्ट अच्छा नहीं देते हैं, और ग्राइंड करने के बाद भी वो रेशे पूरी तरह से ख़त्म नहीं होते हैं। जब जैगरी अच्छे से मेल्ट हो जाए तभी हमें अदरक को ऐड करना है और इसको कुक करना है। 3 से 4 मिनट कुक करने के बाद अब इसमें हाफ टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स करें। जैगरी को लो फ्लेम पर कंटिन्यूअस स्टर करें, नहीं तो ये बॉटम में चिपक जाएगी। अब इसमें 1/4 टीस्पून सॉल्ट ऐड करें और अच्छे से इसको जैगरी में मिक्स कर दें। कैंडी मिक्सचर की कंसिस्टेंसी चेक करने के लिए एक बोल में पानी लें और उसमें थोड़ा सा मिक्सचर डालें। अब हाथ से इसको उठाकर देखें कि गोली बन रही है या नहीं। अभी गोली नहीं बनी, इसका मतलब मिक्सचर अभी नहीं तैयार है। इसे 3 से 4 मिनट और कुक करना पड़ेगा। फिर से पानी में मिक्सचर को डालें। पानी में डालते ही मिक्सचर तुरंत ऊपर आ जाता है, इसका मतलब कैंडी मिक्सचर तैयार है। और देखिए इससे गोली भी बनने लगी है। अब फ्लेम को बंद कर दें। अब एक प्लेट को वेजिटेबल ऑयल से ग्रीस कर लें। इसमें कैंडी मिक्सचर को निकाल लें। देखिए कैंडी मिक्सचर थोड़ा थिक हो गया है और इसको हमें 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा करना है और उसके बाद हम इसकी गोलियां बनाएंगे। जब तक मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक हम कैंडी के लिए कवरिंग बना लेंगे। इसके लिए 1 टेबलस्पून पाउडर्ड शुगर, हाफ टी स्पून रॉक सॉल्ट, 1 टीस्पून रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, और अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। कैंडी को इसमें कवर करने से कैंडीज आपस में चिपकते नहीं हैं और टेस्ट भी बढ़ जाता है। देखिए मिक्सचर थोड़ा ठंडा हो गया है। अब इसको छोटा छोटा सा तोड़ करके हाथों में लेकर इसको रोल करके अच्छे से छोटी छोटी सी कैंडी बना लें। हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा करके ये छोटी छोटी कैंडी बना लें। देखिए कितनी बढ़िया बिल्कुल गोल परफेक्ट कैंडी बनकर तैयार हुई है। कैंडी मिक्सचर को बहुत ठंडा नहीं करना है, नहीं तो आप कैंडी नहीं बना पाएंगे। थोड़े से गर्म में ही कैंडी अच्छी बनती है। देखिए ये मिक्सचर अच्छे से रोल होता जा रहा है, इसका मतलब अभी आप कैंडी बना सकते हैं। इसी तरह से छोटी छोटी कैंडी बना करके इसको इस पाउडर में कवर कर लें। देखिए कितनी बढ़िया कैंडी बनकर तैयार हुई है। अगर मिक्सचर हार्ड हो गया तो इसको 20 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव में रख दें और आप इजीली फिर इससे कैंडी बना लेंगे। इसे बनाकर एयर टाइट ग्लास कंटेनर में रख लीजिए और ये 1 महीने तक खराब नहीं होते हैं। देखिए कितनी बढ़िया कैंडीज बनकर तैयार हैं। जैगरी आयरन रिच होता है और गर्म होता है, इसलिए ये आपको कफ में भी आराम देता है और विंटर्स में वार्म भी रखता है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।